मेरे चैनल पर बिहार के तमाम आंगनवाड़ी सेविका सहायिका बहनों का स्वागत है। चलिए आज बात करेंगे कि सेविका सहायिकाओं का मानदेय पर बड़ा खबर क्या है और लंबित जो भुगतान है उस पर आवाज़ उठी है। और सेविका सहायिकाओं का लीडर का कहना है कि नहीं, अगर समय से भुगतान होगा तो हम लोग आंदोलन करेंगे। चलिए पूरा अपडेट का स्क्रिप्ट ही आज हम पढ़ते हैं और बताते हैं कि इसमें पूरा अपडेट क्या निकाल करके आया है, उसका पूरी कहानी को ही हम पढ़ देते हैं। देखिए, बिहार के आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाओं के लिए इस समय मानदेय भुगतान और पोषाहार के वितरण से जुड़ी हुई समस्याएं एक बार फिर चर्चा में है। कई आंगनवाड़ी कर्मियों की ओर से समय पर भुगतान न मिलने की शिकायतें सामने आ रही है। यहीं अलग अलग हिस्सों में लंबित मानदेय एवं अन्य समस्याओं की बातें उठाई जा रही है। बताया जा रहा है कि मानदेय भुगतान की प्रक्रिया में केंद्र और राज्य सरकार के हिस्से की राशि जो है अलग अलग समय पर आने की वजह से कई सेविका सहायिकाओं को भुगतान को लेकर के काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। कुछ कर्मियों के खाते में भुगतान अलग अलग किस्तों में पहुंचने की बात भी सामने आई है, जबकि कुछ कर्मियों को अभी भी भुगतान का इंतजार है। कई आंगनवाड़ी सेविकाओं का कहना है कि उनका बैंक अकाउंट सही है, डीबीटी सक्रिय है, आधार सीडिंग की प्रक्रिया भी पूरी है, उसके बावजूद भुगतान समय पर नहीं पहुंचा है, यानी कि पैसा उनको अभी तक नहीं पहुंचा है। इस तरह के मामले संबंधित विभाग के अधिकारी पोर्टल पर भुगतान की स्थिति की पुष्टि करना जरूरी है। देखिए, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें कहा गया था कि सभी डीपीओ ने सभी सीडीपीओ को खबर किया था कि आप कहाँ कहाँ वेतन का भुगतान नहीं हुआ है, कहाँ कहाँ मानदेय का भुगतान नहीं हुआ है, और जीविका माफ़ करिएगा आंगनवाड़ी सेविका और सहायिका का खाता को देख लिया जाए कि डीबीटी अलर्ट है कि नहीं। समझ गया, डीबीटी अलर्ट नहीं रहेगा तो वेतन नहीं जाएगा। इसीलिए कहा गया था कि कैंप लगा करके इन लोगों की समस्या का समाधान करिए। कई आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाओं का कहना है कि सब कुछ सही है, फिर भी भुगतान में देरी क्यों होता है। इसी बीच बिहार के जहानाबाद जिले के कलेर प्रखंड से भी आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाओं की बैठक से जुड़ी खबर सामने आई है। रिपोर्ट के अनुसार बेलसर सूर्य मंदिर परिसर में आंगनवाड़ी सेविका सहायिका संयुक्त संघर्ष समिति की बैठक आयोजित की गई, जिसमें बड़ी संख्या में सेविका और सहायिका उसमें शामिल हुई। बैठक में लंबित भुगतान समेत कई समस्याओं पर चर्चा की गई और सेविका सहायिकाओं की ओर से सरकार और विभाग से मांग की गई कि लंबित जो मानदेय है उसका भुगतान अविलंब किया जाए। बैठक में पोषाहार से जुड़ी हुई बातें भी उठाई गई। कर्मियों का कहना है कि पोषाहार या टीएचआर वितरण में देरी होने की वजह से उनका सीधा असर उनके लाभार्थियों आंगनवाड़ी सेविकाओं के बीच में संबंध पर पड़ता है, यानी कि खराब होता है। वो लोग कहते हैं कि आपने बेच दिया, जबकि वो आया ही नहीं है। इसके बाद तत्काल राशन मिलने की उम्मीद करते हैं, लेकिन वितरण में देरी की वजह से सेविका सहायिकाओं पर अनेक तरह के सवाल दागे जाते हैं। आंगनवाड़ी कर्मियों का कहना है कि केंद्र संचालन के अलावा बच्चों की देखभाल, पोषण संबंधी गतिविधियां, टीकाकरण, सहयोग, होम विजिट, सर्वे, पोषण ट्रैकर और अन्य विभागीय कार्यों की जिम्मेवारी भी उन्हें देना पड़ता है, अन्य जिम्मेवारियां उन्हें निभाना पड़ता है। ऐसे में यदि भुगतान लंबित रहता है तो कई तरह की आर्थिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। बात बिल्कुल सही है। फिर इन लोगों का कहना है कि मोबाइल रिचार्ज और काम से जुड़े कई खर्चे ऐसे हैं जो वेतन के मद से करना पड़ता है, जो कि बिल्कुल गलत है। दोस्तों, सरकार को चाहिए कि आंगनवाड़ी सेविका और सहायिकाओं को जो है ना मोबाइल खरीद करके और रिचार्ज करा करके उसे देना चाहिए, रिचार्ज का पैसा देना चाहिए। अब बात करते हैं मानदेय को लेकर के, तो वीडियो की केंद्र और राज्य सरकार के हिस्सेदारी का अलग अलग समय पर होने की वजह से सेविका सहायिकाओं को काफ़ी दिक्कत हो रहा है। डीबीटी की स्थिति एक बार ज़रूर जांच लें। बहुत सारे लोगों के खाते में पैसा गया है तो डीबीटी अवश्य जांच लें। साथ ही यह भी ध्यान रखना जरूरी है कि भुगतान की वास्तविक स्थिति और किसी लंबित राशि की पुष्टि भी संबंधित बाल विकास परियोजना कार्यालय या जिला कार्यक्रम पदाधिकारी या आधिकारिक विभागीय सूचना को अंतिम आधार माना जाए। फिलहाल जहानाबाद के कलेर प्रखंड में हुई बैठक में आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाओं ने कहा है कि अगर उनकी लंबित मांगें नहीं सुनी गई तो हम हड़ताल करने जा रहे हैं, हम आंदोलन करेंगे। समझ गए। इसलिए सरकार को कहा जाता था कि डबल इंजन की सरकार आएगी तो विकास की रफ्तार बढ़ेगी, लेकिन दोस्तों डबल इंजन की सरकार आ भी गई और गाड़ी प्लेटफॉर्म पर भी ठहरी हुई है, गाड़ी खुली ही नहीं, तो गाड़ी रफ्तार कब पकड़ेगी। तो मुझे और रफ्तार पकड़ता तब ना पता चलता कि इसमें
गाड़ी खुलती तब ना पता चलता कि इसमें इतनी स्पीड है। तो गाड़ी तो आई है लेकिन अभी प्लेटफॉर्म पर भी लगी हुई है, इसलिए पता ही नहीं चल रहा है कि डबल इंजन की सरकार बनने से बिहार के विकास की जो स्पीड है वो कितनी होगी। तो जितने भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका बहनें हैं, आपका मानदेय का जो भुगतान की जहाँ तक बात है वो विलम्ब हो रहा है। इसके पीछे का कारण है कि सरकार जो है अभी पटना में जो अभी चुनाव हुआ बांकीपुर में, उसी में उलझी हुई थी। अब चुनाव समाप्त हो गया तो निश्चित रूप से नए विधायकों का शपथ ग्रहण के बाद आपके खाते में राशि अवश्य भेजी जाएगी। चलिए इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हमारी और आपकी फिर मुलाकात होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।